हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे और साथ में रिव्यू भी करेंगे और क्या क्या फीचर है इसमें सारे कुछ आगे जाके बात करेंगे। क्या यार एक कीबोर्ड आपको लेना चाहेंगे या नहीं, सारे कुछ मैं आपको बताऊंगी। अगर आप में से किसी ने कीबोर्ड लेना चाहते हो तो आप वीडियो को देख लेना और उसके बाद एक कीबोर्ड को बाई कर सकते हो। तो देखो, बात कर इस कीबोर्ड की स्पेसिफिकेशन की तो यार पैकेट के ऊपर आपको इधर देखने को मिल जाएगी RGB LED, जो कि यार एक हेवी मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसका जो मॉडल है जेब्रोनिक मैक्स प्रो। बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो पीछे यार आपको देखने को मिल जाएगी इसके कुछ फीचर स्पेसिफिकेशन। चाहे तो आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो, जैसे एक फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड है। और स्पेसिफिकेशन की बात करें नीचे यार सारे कुछ यार आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगी। और राइट साइड की बात करें तो यहीं पर आपको जेब्रोनिक की जो प्रोडक्ट होती है ना, उसके जो कोड है, QR कोड यार इस तरह को देखने को मिल जाएगी। साथ में RGB LED यार। और नीचे की बात करें तो यहाँ पर आपको 104 कीज देखने को मिल जाएगी इस कीबोर्ड में, और साथ में 12 मल्टीमीडिया की, और भी आपको यहीं पर USB टाइप का कुछ आपको देखने को मिल जाएगी। और यहीं पर आपको ब्रेडेड केबल RGB LED 19 LED मोड्स आपको इस कीबोर्ड के अंदर देखने को मिल जाएगी। 5 LED मोड स्पीड और 6 LED ब्राइटनेस लेवल। और ऑब्वियसली एक हेवी मैकेनिकल कीबोर्ड है और यह जेब्रोनिक की तरफ से आने वाला जेब्रोनिक मैक्स प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि जेब्रोनिक की ब्रांडिंग पैकेट के ऊपर लगी हुई है। अगर आप में से किसी इंटरेस्टेड हो तो इस कीबोर्ड को बाय कर सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो इस कीबोर्ड की पैकेजिंग की बात करें तो यार यहीं पर आपको ना कुछ सूटकेस टाइप का देखने को मिल जाएगा। पर अगर आप लोग चाहे तो इस कीबोर्ड को बाय करने के बाद यार कैरी भी कर सकते हो फर्स्ट टाइम, या फिर कुछ कई बार भी यार इसको आप लेके जा सकते हो। तो यार पहले हम करेंगे इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। तो पहले हम इस बॉक्स को ओपन करेंगे और क्या क्या इस कीबोर्ड में है क्या क्या है इस पैकेट के अंदर सारे कुछ आपको दिखाएंगे। क्या क्या LED इफेक्ट्स है सारे कुछ यार एक एक करके आपको दिखाएंगे। तो पहले हम करते इस कीबोर्ड को इस बॉक्स के बाहर, इस बॉक्स से बाहर। तो चलो पहले इस बॉक्स को ओपन करते, और ओपन करने के बाद हमारे सामने आ जाते हैं हमारा जेब्रोनिक मैक्स प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड। जो कि हम इसे करेंगे इस बॉक्स से बाहर। और बॉक्स से बाहर करने के बाद आपको यार इस तरह का कुछ देखने को मिल जाएगी, जो कि जेब्रोनिक की तरफ से एक सर्टिफिकेट टाइप का कुछ है। इसका टोल फ्री नंबर दी हुई है, चाहे तो आप लोग इसे पढ़ सकते हो। यार इसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है यार, कोई बात नहीं। इसको हम साइड में रख देते हैं। और साइड में रखने के बाद ये जो दोनों ऊपर है और प्लास्टिक वाला कुछ है, हम इसको साइड में रख देते हैं। और फाइनल हमारा जो कीबोर्ड है आपको फाइनल लुक इस तरह का देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है मुझे। और बात करें इस कीबोर्ड के नीचे की तो यहाँ पर आपको जेब्रोनिक मैक्स प्रो, जेब्रोनिक की एक ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और बात करें इस कीबोर्ड के पीछे की तो यार मैं आपको दिखाऊँ तो पीछे यार आपको देखने को मिल जाएगी 2 रेक्टेबल स्टैंड, दोनों साइड लेफ्ट राइट आपको एक एक करके 2 स्टैंड देखने को मिल जाएगी। और बात करें इसके नीचे तो यार इधर नीचे आपको रबर ग्रिप दोनों साइड देखने को मिल जाएगी, जो कि अपना कीबोर्ड को हिलने डुलने से बचाएगी। यार इस तरह का कुछ रबर ग्रिप आपको काफ़ी ठीक है। और इसका जो मेटेरियल यूज़ किया गया आगे और पीछे आपको दोनों साइड आपको मेटेरियल देखने को मिल जाएगा इस कीबोर्ड में, जो कि यार पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया। और बात करें इस कीबोर्ड के यार केबल की तो यहीं पर आपको यार ब्रेडेड केबल देखने को मिल जाएगी, जो कि ऑसम क्वालिटी का है। ऑसम का होता है कम पड़ जाएगी। इसका जो क्वालिटी है भाई बहुत बढ़िया। मैंने ब्रेडेड केबल देखा, लेकिन इस जैसे कुछ केबल मैंने कभी नहीं देखा। तो यार आप जब फर्स्ट टाइम इसे आपके सामने यार केबल देखोगे ना, तो आपको पर्सनली कहूँगी तो आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसका जो लेंथ है ना काफ़ी बढ़िया है। तो मैं अगर आपको दिखाऊँ तो यार इसका जो लेंथ है काफ़ी बढ़िया है। अगर आप फर्स्ट टाइम इसे यूज़ करोगे तो आपको पसंद आएगी, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो इधर मेरे कीबोर्ड है जैसे HP वाला कीबोर्ड, मैं इसे रिप्लेस करूँगा इस वाले कीबोर्ड के साथ, ठीक है। जेब्रोनिक मैक्स प्रो के साथ इसे रिप्लेस करूँगा। तो ये भी कभी बढ़िया कीबोर्ड है, बहुत दिनों से मेरे पास पड़ी है। तो यार फर्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रहा हूँ ये मैकेनिकल कीबोर्ड। तो चलो पहले कनेक्ट करते हैं इस कीबोर्ड को, और आगे जाके सारे कुछ बताता हूँ क्या क्या इफ़ेक्ट आपको इधर देखने को मिल जाती है, क्या क्या इफेक्ट, किस तरह से आप इसे कीबोर्ड को कंट्रोल करोगे, सारे कुछ मैं आपको बताता हूँ। तो देखो कनेक्ट करने के साथ यहीं पर आपको एक LED इफेक्ट देखने को मिल जाती है।
तो यार मैं आपको दिखाऊंगा अभी क्या क्या इफेक्ट आपको इस कीबोर्ड में देखने को मिल जाएगी, जो कि यार इधर आप देखना 1 2 3 4 5 6, इधर जो 6 की आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर आपको सारे कुछ करना है, एक सारी इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगी। इधर आपको एक एक की के अंदर आपको 3 इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगी। ऑब्वियसली 3 × 6 = 18, ठीक है, 8 इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। जैसे आप फंक्शन की को दबाओगे, आयन के को प्रेस करोगे, देखना 1 2 3, ठीक है, एक बार 3 HM की हुई इधर है 1, जैसे प्रेस करोगे लाइट इफेक्ट करने लगेगी। और साथ में यार इधर देखना, इधर वो एक इफेक्ट है, जिस की को प्रेस करोगे आपके सामने वही। देखना सारे कुछ इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगी। साथ में इसको और एक बार प्रेस करने से इधर एक लाइटिंग आ जाएगी। इधर देखना कि आप अगर इस स्पीड को आपको स्लो करने और फास्ट करने तो F1 की को प्रेस करके माइनस वाला बटन प्रेस करना, इसके से इफेक्ट स्लो हो जाएगी। देखना स्लो हो गया। अगर आपको इसे फास्ट करना है तो F1 की को प्रेस करके इधर प्लस वाला बटन प्रेस करना, इसका इफेक्ट है बहुत ही फास्ट हो गया। और इसके लाइट को आपको इंक्रीज या डिक्रीज करना है तो यहाँ पर आपको फंक्शन की को प्रेस करके डाउन वाला बटन को प्रेस करना है, ऐसे बंद हो गया। इधर देखना 1 2 3 लाइट अप डाउन अप डाउन। और भी आपको मोड दिखाए तो एक बार आप फॉलो कर सकते हो। उसे टेल बटन को प्रेस किया, यहीं पर आपको RGB मोड देखने को मिलेगी। साथ में फिर से अगर प्रेस किया तो इस तरह के मोड आपको देखने को मिल जाएगी। साथ में ये और ENG को प्रेस करें तो यार यहीं पर आपको RGB, एक एक स्विच के अंदर आपको RGB देखने को मिलेगी। इधर ध्यान से देखे तो देखना, और देखिए तो ये मेरा फेवरेट है। जैसे मैं कोई की को प्रेस करूँगी, देखना ये मेरा फेवरेट है यार। तो बात करें इस की कैप की साउंड की, तो यार आपको इस तरह को सुनने को मिलेगा क्लिक की साउंड। जैसे आप ध्यान से सुनना, अगर आप लोग चाहे तो इस कीबोर्ड के साथ ना जो स्विच आती है, इस स्विच को आप रिमूव कर सकते हो। और स्विच को रिमूव करने के साथ इधर देखना, जैसे यहाँ पर आपको ब्लू स्विच देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यार यहाँ पर मेंशन किया नहीं ये कौन सा स्विच है, ठीक है, कौन सा स्विच है, सिर्फ ब्लू स्विच यार आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यार मैं आपको दिखाऊँ तो ये सारे की को रिमूव करने के बाद इस तरह LED इफेक्ट को मैं आपको दिखाऊँ तो आपको इधर इसी तरह को देखने को मिल जाएगी LED इफेक्ट, जो कि काफ़ी अच्छा है। आप लोग ध्यान से देखना, जैसे मैं इस बटन को प्रेस करूँ तो इधर आपको इस तरह के इफेक्ट देखने को मिल जाएगी। तो यार बात करें इस कीबोर्ड के साथ मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की, तो यार ये कीबोर्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले 4-5 दिनों से। यार फर्स्ट टाइम मैं आप यार क्या बताऊँ, फर्स्ट टाइम मैं ज़ेब्रॉनिक मैक्स प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड में लिया हूँ क्योंकि मुझे चाहिए थी लॉन्ग टाइम के लिए। यार बीच में मुझे कोई रिप्लेस नहीं करना चाहिए, ठीक है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे एज कीबोर्ड चाहिए लॉन्ग टाइम के लिए। इसीलिए मैंने इसे पर्सनली मंगाया, क्योंकि ज़ेब्रॉनिक का प्रोडक्ट मैंने काफ़ी सारे यूज़ किए, इसका जो क्वालिटी होती है ना वो ऑसम क्वालिटी होते हैं, इसीलिए मैंने ज़ेब्रॉनिक का ही मंगाया। क्योंकि ऐसे आपको इसके प्राइस की बात करें ना तो ये पर मुझे पड़ा 2900 इस तरह की। अगर आप लोग देखो ना ऑनलाइन की प्राइस आपको अप डाउन देखने को मिल जाएगी। जैसे ऑनलाइन की प्राइस मैंने चेक किया आज की डेट
3600 के आसपास। तो जो भी कुछ है यार, इसका जो प्राइस है ऑनलाइन अप डाउन होते रहते हैं। आप लोग पहले काम करें ना कि अपना जो लोकल शॉप है उधर चेक कर लेना, उधर अगर आपको चीप में मिल जाए तो उधर से ले लेना, ठीक है। अगर उधर नहीं मिलती है, इसका जो प्राइस को नहीं मिलते तो यार आप ऑनलाइन चेक कर लेना, ठीक है। जो भी कुछ है, मुझे यार ये पर्सनली यूज़ करना था, मुझे चाहिए थे लॉन्ग टाइम के लिए, मुझे कोई भी कीबोर्ड को रिप्लेस करना नहीं यार। तो मैंने ऐसे बहुत सारे कीबोर्ड देखा था, तो मैंने चलो इसका जेब्रानिक के साथ जेब्रानिक का कीबोर्ड ही लिया जाए, जो कि यार इसका एक लो एक वेरिएंट है, जैसे जेब्रानिक मैक्स प्लस कीबोर्ड। अगर आप लोग चाहे तो उसे भी ले सकते हो, वो भी एक बहुत काफ़ी बढ़िया कीबोर्ड है। लेकिन मुझे यार चाहिए था कि हेवी कीबोर्ड, RGB वाला इफेक्ट, जो कि सारे इफेक्ट इसमें है, ठीक है, सारे कुछ इसमें है, जो कि मेरा रिक्वायरमेंट थी, सारे कुछ इसमें, इसीलिए मैंने इसे लिया यार। जो भी कुछ है मैं कहूँगी मेरे हिसाब से ठीक है। तो ये सारे कुछ यही था, क्या क्या है फीचर है, मैं आपको सारे कुछ बता चुका हूँ। अगर मुझसे कोई डिटेल्स मिस हो गई तो यार कमेंट में बताना। अगर आप में से कोई एक कीबोर्ड लेना चाहते हो तो नीचे या डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आप लोग इस लिंक से बाय करोगे तो चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, और साथ में कोई भी सवाल है ना तो कमेंट बॉक्स में बताना। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर कॉल कर देना। इससे क्या होगी, मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सो फ्रेंड्स, बाय एंड थैंक यू, सी यू नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, आप लोग चाहे तो मुझे सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हो, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो मीन्स बाय एंड थैंक यू, सी यू नेक्स्ट वीडियो।